पूछ लो। अरे यार क्या हो गया फिर? गाना है क्या? हे गाइस, वी आर हमारा बॉयज और आज हम करने वाले हैं क्या करने वाला है? ये करने वाला है पागल है क्या? कपड़े खराब कर दिया। नहीं हुआ। पैसे दे मेरे को इसके। अबे गरीब है, देख ये रोजगार अर्निंग है। इससे क्या होता है? इसको तो अपने फोन में जैसे इंस्टॉल करता है तुझे 25 रुपए मिलेंगे। अच्छा। और तेरे रेफर कोड से अगर कोई और डाउनलोड करेगा तो तुझे 5 रुपए और से 25 रुपए मिलेंगे। बहुत सही है यार। एक बात और बहुत अच्छी है इस ऐप की। क्या? तो इसके पैसे पेटीएम के थ्रू निकाल भी सकता है। जहाँ भी जाके डाउनलोड कर और आप लोग भी डाउनलोड करें, बहुत अच्छी ऐप। यहाँ मैं बढ़िया से गेट ढूंढ रहा हूँ। गेट नंबर 2 कहाँ है यहाँ पे? गेट नंबर 2 आप कहाँ से एंट्री दिया आपने? वो कहाँ यहाँ पे? गेट नंबर 2 कहाँ है? यार बड़ी देर ढूंढ रहा, मिल ही नहीं रहा। कौन? गेट नंबर 2। हाँ वो गेट नंबर 2 यार, वही तो समझ नहीं आ रहा यार। अबे यार हैंकी वगैरह पड़ी होगी कोई आप पे? हैं? दिखाओ तो यार ये। अरे भैया अरे क्या हो गया यार? वैसे गंदा हो रहा है इतना यार ये। गंदा है ये, पहनने के लिए यार। गंदा हो रहा है यार। ये बात होती है यार। धोखा हो जा रहा है। किसी साहब कर ले यार। किसी साहब कर लो। सही साहब कर ले यहाँ पे। वैसे इतना गंदा हो रहा है यार। तो तुम्हें क्या है यार? इतना गंदा कौन पहनता है यार? इतना गंदा कौन पहनता है यार? ये कौन सा मामला है? अरे भाइयों सामने। अरे यार रुमाल वगैरह हो तुम्हारे पास? किसी पे नहीं हो? दे दो रुमाल वगैरह। रुमाल है किसे पोस्ट में इसमें? क्यों? अपना नहीं है? अरे वो जाना है काम से। कहाँ जाना है? काम से आना है मेरे को। कहाँ जाना है तो पूछ लो। पूछने दो। हट हट। आप पूछने दो यार। क्या हो रहा है? क्यों? आप बच्चों की मदद नहीं कर रहा? आज नहीं करेंगे। क्यों करूँ? मैं छोटा सा बच्चा, मदद कर दो मेरी। कर दो ना। फिर वो कहाँ पड़ेगा? एनएसपी जाने का रास्ता कैसे है यहाँ से? कैसे? थैंक यू वगैरह हो सब पे हैं? दिखाता रहता है। हाथ इसे अरे पोस्टने दो ना, क्या हो गया यार? अरे पोस्टने जाना अपनी अपनी जो इधर है तो किसी पैक की नहीं भाई जाता है बना ले देते भाई। वो भाई एक यहाँ पे गेट नंबर 2 कहाँ है यार? रुमाल वगैरह पड़ा है? दे दो नहीं। सफेद ये भी अरे भाई कुछ नहीं लग रहा, देखो पता भी नहीं चल रहा। देखो सफेद। अरे यार क्या पूछ रहे हैं? लाइट बत्ती लाइट है ना? अरे यार रुमाल वगैरह पड़ा होगा। अरे क्या कर दिया यार? निकल गया यार सारा। मेरा में पूछ रहे तो क्या गंदा वैसे और था, थोड़ा और गंदा कर दिया। पूछ लो ना। तो जाना है काम से। अपना पूछ लो। अरे यार क्या हो गया फिर? गाना है क्या? क्या हो गया यार? अपना पूछो ना। मेरे को जाना भी गर्लफ्रेंड जाना था, जाओ ना तो फिर। इसलिए पूछ दिया आप में। कागज में नहीं है, पूछो उधर। कहाँ है कागज? गंदा कागज है। अभी गंदा में पूछो। गंदा है ही तो तो। अभी तो गंदा ही हो। तुम तो गंदा हो। मैं कहाँ गंदा हूँ? देखो सही से हुए तो तुम गंदे हो रहे हो। तुम गंदे हो रहे हो इतना। अरे सुन तो ले, अरे सुन तो ले भाई। उसी पे अंकल है यहाँ से। अरे यार रुमाल पड़ा होगा। मुझे निकल गया यार। तो क्या हो गया? वैसे इतना गंदा हो रखा है। अरे यार नाक निकल गई थोड़ी सी। हैंकी वगैरह रुमाल वगैरह नहीं है ना? दे दो यार पूछने। बताओ अभी। दे दो यार, दे दो यार। अरे क्या हो गया? वैसे इतना गंदा हो रखी है, वो थोड़ा गंदा हो जाएगा। गंदा हो गया तो क्या हो गया? तो क्या हो गया? अरे आया रे लोग आइए। इससे ले ले। इसके पास नहीं है? हैं? इसके पास नहीं है? किसके पास? इससे ले लो। है नहीं कुछ उसके पास। अरे पूछ ले पहले ही। नहीं है तो हैं? यही पकड़ के चले जाइए यार ये क्या लगा है? निकल गई, नाक निकल गई थोड़ी सी। पूछ लूँगा तुमको यार। नहीं पूछ ले यार। नहीं शर्ट में मत पूछिए ना, उसमें पूछ लीजिए ना। अब पूछ गया अब तो। अरे सर इस शर्ट में पूछिए। अरे अब तो हमको पूछ गई। ड्यूटी जाना था। अब तो पूछ गया यार। कौन सा पता लगेगा? पूछ देता हूँ थोड़ा सा। नहीं वो मेरे को गर्लफ्रेंड से मिलने जाना ना, इसलिए ऐसा अच्छा लगेगा ना फिर। हम रुमाल दे रहे हैं। सॉरी इसमें पूछ लीजिए। ठीक है। ये नहीं कॉन्डम लगाते का पैकेट है। कॉन्डम नहीं, ये शर्ट में नहीं लगाते हैं काम करने के लिए। हाँ वो है। अच्छा तो काम करना फिर रख लो उसे। नहीं सर इसमें पूछ लीजिए, काम दूसरा मिल जाएगा कंपनी। यार बढ़िया से गेट ढूंढ रहा हूँ। 2 नंबर गेट कहाँ है यहाँ पे? 2 नंबर गेट। ये यहाँ पे है गेट। कहाँ पे? बे यार जो वो रुमाल वगैरह पड़ी, हैंकी वगैरह पड़ी। पानी वो पानी क्या कर दिया यार बड़ा भाई? कोई नहीं। कौन सा दिख नीचे रहा है कोई यार? दिक्कत नहीं यार। कौन सा दिख रहा है यार? कौन सा दिख रहा है? लगा हैंकी वगैरह है।
रुमाल है रुमाल। रुमाल नहीं भाई, रुमाल यार निकल गया थोड़ा लगा दूंगा। अरे क्या हो जाएगा? अरे नहीं यार, आंखों में सुरमा भोपाली। तू लगा दे यार। लाइन दो यार भाई। क्या हुआ? कुछ तो नहीं हुआ, देख लो पहुंच लो तुम बस सही तो है। देख स्मार्ट लाइन दो भाई यार। सही काम है ये है? कोई बढ़िया काम है क्या ये? कितनी उम्र है? 18 साल का। तो फिर टिकट भी 18 साल की उम्र पे? यहाँ से? अरे यार रुमाल वगैरह पड़ी है क्या? नहीं हमारे पास है। नहीं हमारे पास है। तुम्हारे पास है, दे दो। अरे नहीं नहीं है सर, हमारे पास है। इसमें पूछ दूँ? क्यों पूछते? अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने जाना है यार। कबड्डी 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 कबड्डी। थैंक यू हो गया पे। थैंक यू होगा आप पे देख लो यार। ओ भाई ऐसे मत करना कभी भी। क्या हो जाएगा यार? ना पूछना तो अपनी शर्ट पे पूछ लो। गर्लफ्रेंड से मिलने जाना है तो हमारी शर्ट पे पूछेगा तो यार वैसे थोड़ा गंदा सा हो रहा है इसलिए पहुंच देता हूँ। पूछो कपड़े में हैं? कपड़े पूछ बोल दिया ना कपड़े पूछो ऐसे क्या पूछना है यार? बुरा क्यों मानते हो? नहीं नहीं हैं? इसे पूछो थोड़ा आए तो बालों में जेल लग जाएगा थोड़ा बालों में। क्यों? बालों में जेल लगा ना यार। इसमें लगाया तो थोड़ा जेल लगाना दोनों बालों में। यार मेरा हाथ साफ हो जाएगा। अपनी गर्लफ्रेंड इसमें क्या इसमें कपड़ा है कि नहीं? ये गंदा होगा वैसे ही। देख आपने मुंह पोंछ रखा नाक नहीं, इसके अंदर नहीं इसमें नहीं गंदा ये थोड़ा बाल में लगाना दो। देख इसमें आ रहे हम लोग देखो वीडियो बना रहे हैं। देखो उसमें बात छोड़। अरे शैम्पू है। अरे नहीं अरे नहीं लगा रहा शैम्पू है अंकल। नहीं देखो इसमें। अरे लगा ही नहीं रहा मैं। देख इसमें मुझे अरे पूछ ही नहीं रहा मैं बता रहा हूँ। देखो कैमरा देखो हम लोग काम कर रहे थे। देखो शैम्पू में लगाई नहीं। अरे नहीं लगा रहा। हम लोग काम भाई एक बार हाथ लगा एक बार हाथ लगा। हाँ हम लोग काम कर रहे हैं। खुद पहली बार आया भाई को बता रहा। भाई वगैरह होगा भाई यहाँ पे भाई दूसरा क्या भाई? हैंकी वगैरह किसी पे बेकार है तो बेदार है तो किसी पे ले भाई नंबर भाई सब हमें तो मान लेना तू है। अरे यार पहली वाली रुमाल पड़ा है अभी निकल गई यार ये तो यार नहीं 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 ए भाई अरे यार क्या हो जाएगा कुछ तो नहीं हो रहा है अंदर यार अब तो लग गया थोड़ा तुम कुछ आ लो यार अपनी अरे नहीं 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 यार उससे पहुंच दो पेड़ से। अरे नहीं अरे अरे तुम बता दो यार। अरे नहीं यार मैं ऐसे ही खाना पेट खराब हो जाएगा। मुझे कंपनी जाना है। चले जाना कंपनी को। मैं रोक रहा हूं कंपनी जाने को। मेरा हाथ साफ हो जाएगा। हाथ से पकड़ लो। हाथ से पानी लग रही है। पानी से धो लो। वो पानी चल रहा है ना सो पानी चल रहा है आगे। दिखा दे यार वीडियो बना रहे हो यार तुम बना ले यार यार क्या है यार यार कौन सा चैनल हम भी सब्सक्राइब कर लेंगे यार हमारा भाई प्रैंक बना रहे थे। अरे भाई सुन अरे वीडियो बना रहे हैं भाई टेम्पू है वो टेम्पू लगा रखा है और कुछ नहीं है टेम्पो सूंघ के दे तुम्हारे को वैसे किया था हमने खाना गंदा रुमाल है मेरे पास भाई तो कैसी लगी वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और रोज धन ऐप को जरूर डाउनलोड करें। बहुत अच्छी अर्निंग ऐप है। आप घर बैठे पैसा कमा सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है तो जाओ डाउनलोड करो और पैसा कमाओ। कर लो।